जैसे वोल्टास का वॉशिंग मशीन है, इसमें स्पिन का साउंड हो रहा है। स्पिन में शायद ही कुछ बफर का वहाँ पर कुछ खराबी हुआ है, तो मैंने देखा वहाँ पर कुछ है नहीं, बफर का वहाँ पर कुछ है ही नहीं। एक्चुअली बफर का उधर में ड्राई हो गया है, सूख गया है, इसलिए आपको ऐसे साउंड हो रहा है। अभी इसको मैं खोल के थोड़ा सा ग्रीजिंग करना पड़ेगा। ग्रीजिंग कर देने से ये जो प्रॉब्लम है दे रहा है ये ठीक हो जाता है। अभी मैं ठीक करूँगा इसको। देखिए खोल दिया मैंने, खोल के मैंने इसको ग्रीजिंग कर दूँगा। ऐसे कुछ खराबी नहीं है मोटर में, सब ठीक है। मोटर का साउंड का प्रॉब्लम दे रहा है इसमें, और साउंड की वजह से मैंने ग्रीजिंग कर देने से आपको ये जो प्रॉब्लम दे रहा था ये ठीक हो जाएगा। नहीं, मैंने अभी ग्रीजिंग लगा रहा हूँ। ऐसे आप लोग भी कर सकते हैं, तो ऐसे साउंड मिलेगा। तो देखिए भाई मेरा ग्रीजिंग हो गया है। अब इसे चला के दिखता हूँ। अभी कोई साउंड नहीं है इसमें, अभी स्मूथली हो गया है। इस तरह से अगर प्रॉब्लम दे कभी, तो ऐसे करने से ठीक हो जाएगा। देखिए ठीक हो गया है अभी। मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप लाइक शेयर कीजिएगा।